आज चलो देख ही लेते हैं कि मिमी मेरी बात समझ पाती है कि नहीं। आज टेस्ट करते हैं मिमी के ऊपर। मिमी तू मेरी बात समझ पाती है? नहीं। अगर नहीं समझ पाती है तो ना कैसे बोल रही है? अच्छा चल दूसरी। ट्रीट खाना है तुझे? ट्रीट खाने को हाँ बोल रही है, वाह भाई। अच्छा, और केदारनाथ जाएगी हमारे साथ? केदारनाथ जाना है हमारे साथ मिमी? शी इज कंफ्यूज्ड। सर गोल घुमा दिया। नहीं, उसे नहीं जाना है केदारनाथ। ओके ओके मिमी, बाय।